Ignited Minds Tutorials has recently released a series of comprehensive videos on the topic of light, reflection. For Class 10 CBSE and Maharashtra State Board Class 9, these videos aim to provide in-depth knowledge and understanding of the concepts and principles involved in the reflection of light. The tutorials cover various subtopics, including the laws of reflection, types of reflection, and practical applications of reflection in everyday life. The videos are designed to help students grasp the fundamental concepts of light reflection in a clear and concise manner. Through these tutorials, students will have the opportunity to learn from experienced educators who will guide them through them. Various aspects of light reflection. The videos are structured to facilitate easy understanding and retention of the concepts, making it an invaluable resource for students preparing for their board examinations. With these tutorials, Ignited Minds aims to ignite the minds of students and help them excel in their studies by providing them with high-quality educational content. The videos can serve as a supplement to classroom learning and enable students to strengthen their conceptual foundation. Topic of light reflection. Overall, the release of these tutorials is a commendable initiative to enhance the learning experience of students and empower them with the knowledge and skills required to succeed in their academic endeavors. Okay, so Bacha Party, we were doing refraction of light. Or refraction of light mein apan ne abhi tak jo padha hai, wo kya kya hai? Anyone? Fatafat. What is refraction of light? Hey, refraction of light kya hai, Kavya? अरे क्या मुझे को टारगेट करते हैं पता नहीं क्यों. नेहा, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या होता है? रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट आई सी. स्वाम जी, चेंज इन मीडियम इज नॉट रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट. चेंज इन डायरेक्शन व्हेन इट इज क्रॉसिंग अक्रॉस टू मीडियम्स, दैट इज रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट. कोई लाइट रे अगर ओब्लिकली आ रहा है और मीडियम चेंज होता है तो उसका वेलोसिटी चेंज होता है, जिसके वजह से उसका डायरेक्शन चेंज होता है. सो व्हेन लाइट ट्रैवल्स फ्रॉम रेयरर टू डेंसर मीडियम इट बेंड्स टुवर्ड्स द नॉर्मल. व्हेन लाइट ट्रैवल्स फ्रॉम डेंसर टू रेयरर मीडियम इट बेंड्स अवे फ्रॉम द नॉर्मल. ये हो गया पहला. ठीक है, दूसरा क्या है भाई साहब आपका? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन क्या क्या पढ़ा था अपन ने? द इंसिडेंट रे नॉर्मल एंड द रिफ्रैक्टेड रे ऑल लाई इन द सेम प्लेन. And the sine of angle of incidence to sine of angle of refraction is a constant, which is known as the refractive index of the second medium with respect to first. ठीक है, clear है? इसी को अपन refractive index बोलते हैं, जिसको अपन ने देखा कैसा होता है. Okay, now we will basically see अलग-अलग लोगों, अलग-अलग चीजों के अलग-अलग refractive indexes होते हैं. Now we'll talk about lens people. ठीक है, what is basically a lens? थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, आपका यहाँ पे फिर से एक formula आएगा जो लगभग मिलता जुलता है किससे? आपके कॉन्वेक्स या कॉनकेव मिरर के साथ. तो आपका मिरर का फॉर्मूला क्या था? 1/f = 1/u + 1/v. लेंस का फॉर्मूला थोड़ा सा अलग होगा. ठीक है, ओके. सो आपके देखो ये सारे आपके जितने भी हैं, जो भी चीजें आप यूज कर रहे हो, जैसे मैग्नीफाइंग ग्लास या स्पेक्टेकल्स या कॉन्टैक्ट लेंस, दीज आर ऑल बेसिकली वॉट लेंसेज. ठीक है, दीज आर लेंसेज. बाइनोकुलर्स, माइक्रोस्कोप, टेलीस्कोप, all these are different types of lenses. Okay, they are either used to see nearby objects in a expanding mode or used to see far by objects, bahut dur ki cheezon ko dekhne ke liye use hota hai, ya nearby cheezon ko aur clearly dekhne ke liye use hota hai. Okay, so these are more or less lenses. Okay, okay, a lens is a transparent medium bound by two surfaces. To do surfaces hote hain bhai sahab, ye hota hai aapka ek lens. ठीक है, दिस इज बेसिकली वॉट अ लेंस इज, अ ट्रांसपेरेंट मीडियम विच इज बाउंड बाई टू सर्फेसेस. तो आपके अलग अलग लेंसेज होते हैं, देखो इस तरीके का लेंस हो सकता है. ठीक है, ठीक है, सो दिस इज हाउ अ लेंस वुड लुक लाइक. ठीक है, कन्वर्जिंग और हो गया आपका डाइवर्जिंग. दो टाइप के आपके लेंस होते हैं. देर आर टू टाइप्स ऑफ लेंसेज. वन इज बेसिकली, देर आर टू टाइप्स ऑफ लेंसेज. वन इज कन्वर्जिंग एंड द अदर वन इज डाइवर्जिंग. ठीक है, तो कन्वर्जिंग लेंस हम किसको बोलेंगे? जिसमें से लाइट पास होने के बाद एक पॉइंट पे लाइट रेस कन्वर्ज करते हैं, उसको अपन बोलेंगे कन्वर्जिंग. और व्हाट आर डाइवर्जिंग लेंस? डाइवर्जिंग लेंस विल बी दोज लेंस जिसमें, तो ये होता है इसका रियल फोकस. ओके, अभी देखो चीज़ें आपकी अलग हो जाएंगी. ठीक है, इसके पहले आप रियल और वर्चुअल किसको बोलते थे? व्हाट इज़ अ रियल इमेज? विच इज़ फॉर्म बिहाइंड द मिरर. व्हाट इज़ अ वर्चुअल इमेज? सॉरी, वर्चुअल इमेज इज बेसिकली फॉर्म बिहाइंड द मिरर. अ रियल इमेज इज फॉर्म इन फ्रंट ऑफ द मिरर. लेकिन अभी बिहाइंड और फ्रंट कुछ नहीं है ना भाई साहब, यहाँ पे आपका कोई भी ओपेक सरफेस नहीं है.
तो ये जो बिहाइंड में फॉर्म हो रहा है इसको अपन बोलेंगे रियल फोकस, दिस इज कॉल्ड रियल फोकस। अगर इधर बन रहा है, इंसिडेंट रे के ऑपोजिट में जो बनेगा वो हो जाएगा रियल, और इंसिडेंट रे के सेम साइड में अगर बनता है तो वो हो जाएगा वर्चुअल। ठीक है, जैसे यहां पे अगर आप देखोगे, अगर डाइवर्जिंग लेंस है तो रेज आपके ऐसे चितर बितर जाएंगे एंड दे विल अपीयर टू बी फॉर्मिंग एट दिस प्लेस, और ये हो जाएगा आपका वर्चुअल। तो यहां पे रियल और वर्चुअल अलग अलग हो जाएंगे। मिरर के लिए आपका रियल और वर्चुअल क्या होता है, एनी इमेज विच इज फॉर्म्ड बिहाइंड द मिरर इज नोन एज वर्चुअल, एनी इमेज विच इज फॉर्म्ड इन फ्रंट ऑफ द मिरर इज नोन एज रियल। ठीक है, यहां पे क्या हो जाएगा बोलो, एनी इमेज विच इज फॉर्म्ड इन द सेम, जहां पे इंसिडेंट रे है वहां पे अगर कोई इमेज फॉर्म हो रहा है तो उसको अपन क्या बोलेंगे, वर्चुअल। ठीक है, सॉरी, ठीक है, तो आपका भाई साहब ये हो गया वर्चुअल। ठीक है, जिधर से इंसिडेंट रे आ रहा है उसी साइड में अगर इमेज बनता है तो उसको अपन क्या बोलते हैं, वर्चुअल। जिधर से इंसिडेंट रे आ रहा है उसके ऑपोजिट साइड में अगर इमेज बन रहा है तो उसको अपन क्या बोलेंगे, रियल। ठीक है, क्लियर है, ओके। तो ये हो गया भाई साहब आपका वर्चुअल फोकस, ये हो गया आपका कॉन्वेक्स लेंस। ठीक है, ये हो गया आपका कॉन्वेक्स, कन्वर्जिंग मतलब कॉन्वेक्स, ये आपका कॉन है। ठीक है, कन्वर्जिंग मतलब आपका हो गया भाई साहब कॉन्वेक्स। ठीक है, ओके, और ये आपका डाइवर्जिंग मतलब हो गया आपका कॉनकेव। ठीक है, ओके, डिस्टिंग्विश बिटवीन कॉन्वेक्स एंड कॉनकेव लेंस। तो कॉन्वेक्स लेंस कौन सा होता है भाई साहब, लेंस विच हैज टू स्पेरिकल सर्फेसेस कर्व्ड आउटवर्ड्स इज कॉल्ड अ कॉन्वेक्स लेंस। ठीक है, तो इस तरह से कर्व्ड आउटवर्ड्स हैं भाई साहब, दोनों सर्फेसेस आपके कैसे हैं, ऐसे कर्व्ड हो रहे हैं आउटवर्ड्स की तरफ, और इधर पे कॉनकेव में इनवर्ड्स की तरफ कर्व हो रहे हैं। ठीक है, अ लेंस विच हैज टू स्पेरिकल सर्फेसेस, ठीक है, विच आर स्पेरिकल सर्फेसेस कर्व्ड आउटवर्ड्स इज कॉल्ड कॉन्वेक्स लेंस। इसको लिख लीजिए जरा फटाफट फटाफट, एक ऐसा लेंस जिसके दोनों भी सर्फेसेस क्या हो रहे हैं भाई साहब, दिस एंड दिस, ये दोनों भी क्या हो रहे हैं भाई साहब, कर्व्ड आउटवर्ड्स, कर्व्ड आउटवर्ड्स। ठीक है, जैसे अगर कोई मोटू राम है भाई साहब तो उसका पेट बाहर की तरफ है, ऐसा बोलते हैं ना अपन। ठीक है, कर्व्ड आउटवर्ड्स, तो ऐसा यहां पे भी देखो ये लेंस क्या है, इसका भी जो ये है दिस इज कर्व्ड आउटवर्ड्स। ठीक है, अ लेंस विच हैज टू स्पेरिकल सर्फेसेस, ये स्पेरिकल सर्फेसेस हैं एंड दीज आर कर्व्ड आउटवर्ड्स। ठीक है, लेंस में कोई भी ओपेक सरफेस नहीं होता है। ठीक है, अगर आपने किसी क्या कहते हैं कांच को एक तरफ पेंट कर देते हैं तो वो ओपेक सरफेस हो जाता है और दूसरा वाला रिफ्लेक्टिंग सरफेस हो जाता है। लेंस में कोई आपका ओपेक सरफेस नहीं होता है। तो लेंस विच हैज टू स्पेरिकल सर्फेसेस कर्व्ड आउटवर्ड्स इज कॉल्ड अ कॉन्वेक्स लेंस। ठीक है, दो स्पेरिकल सर्फेसेस और वो भी कर्व्ड आउटवर्ड्स हैं। ठीक है, ओके, सो दिस इज बेसिकली अ कॉन्वेक्स लेंस। इसी तरह से लेंस विच हैज टू स्पेरिकल सर्फेसेस कर्व्ड इनवर्ड्स, तो देखो यहां पे भाई साहब इनवर्ड्स की तरफ कर्व्ड है। ठीक है, कर्व्ड इनवर्ड्स, अ लेंस विच हैज टू स्पेरिकल सर्फेसेस कर्व्ड इनवर्ड्स इज कॉल्ड अ कॉनकेव लेंस। इसको अपन क्या बोलेंगे, कॉनकेव लेंस। अ लेंस विच हैज टू स्पेरिकल सर्फेसेस कर्व्ड आउटवर्ड्स इज कॉल्ड अ कॉन्वेक्स लेंस, एंड अ लेंस विच हैज टू स्पेरिकल सर्फेसेस कर्व्ड इनवर्ड्स इज नोन एज अ कॉनकेव लेंस। क्या ये समझ में आ रहा है? ठीक है, ओके ओके ओके, इट इज अ कन्वर्जिंग लेंस, इसको अपन भाई साहब कन्वर्जिंग लेंस बोलते हैं। क्यों कन्वर्जिंग लेंस बोलते हैं भाई साहब? क्योंकि रे ऑफ लाइट क्या होता है भाई साहब, आफ्टर पासिंग थ्रू द लेंस कन्वर्जेस, और ये जो कन्वर्जिंग पॉइंट होता है इसको अपन बोलते हैं फोकस, दिस इज नोन एज द फोकस। ठीक है, इट इज अ कन्वर्जिंग लेंस, इसको लिख लीजिए भाई साहब, ऐसे डायग्राम भी एक बना लीजिए। सो पैरेलल रेज ऑफ लाइट हमेशा कहां पे कन्वर्ज करेंगे भाई साहब, फोकस में कन्वर्ज करेंगे। पैरेलल रेज ऑफ लाइट आफ्टर पासिंग थ्रू द लेंस और एट द कन्वर्जिंग लेंस विल ऑलवेज कन्वर्ज एट द फोकस। ठीक है, ओके, आर वी क्लियर ऑन दिस वन पीपल? और ये क्या हो जाएगा भाई साहब, इट इज अ डाइवर्जिंग लेंस। तो आपका ये लेंस है, देखो दिस इज द लेंस, ये भाई साहब रे ऑफ लाइट गया, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, सबके सब चितर बितर हो गए, दे अपीयर टू बी कमिंग थ्रू द फोकस, ये सारे के सारे कहां से ऐसे प्रतीत होते हैं कि फोकस से आ रहे हैं। ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा बोलो, फोकस। अच्छा एक बात बताओ, यहां पे मैंने आपसे क्या बोला कि अगर कोई लेंस है, ये इंसिडेंट रे है और यहां पे इमेज बन रहा है, तो इंसिडेंट रे के ऑपोजिट जो भी होगा उसको अपन क्या बोलेंगे भाई साहब, रियल। ठीक है, कन्वर्जिंग लेंस है भाई साहब, समझ लो। ठीक है, ये और यहां पे कुछ बन रहा है इमेज, ठीक है, तो इसको क्या बोलेंगे भाई साहब, वर्चुअल। समझ में आ रहा है? जिस डायरेक्शन में या जिस साइड में इंसिडेंट रे है, अगर उसी साइड में आपका इमेज, फोकस, रेडियस ऑफ कर्वेचर, ये तमाम चीजें हैं, तो उसको अपन क्या बोलेंगे, दैट इज नोन एज वर्चुअल। अगर उसके ऑपोजिट साइड में है
इंसिडेंट रे के ऑपोजिट साइड में आपकी तमाम चीजें आती हैं, जैसे भाई साहब आपका हो गया रेडियस, फोकस, ठीक है, इमेज, ये सारे ऑपोजिट साइड में आते हैं, तो उसको अपन क्या बोलेंगे, रियल। आर वी क्लियर? रियल। और तो आपका ये मुझे बताइए कि कन्वर्जिंग लेंस में किस तरीके का फोकस होगा? भाई साहब ये सब ऐसे रेज ऑफ लाइट आ रहे हैं, ठीक है, दे विल कन्वर्ज एट द फोकस, तो ये फोकस किस टाइप का हो गया, रियल फोकस, ठीक है। अगर आपका डाइवर्जिंग लेंस है तो इसमें भाई साहब किस तरीके का फोकस होगा, दिस विल बी अ वर्चुअल फोकस। डाइवर्जिंग लेंस में किस तरीके का फोकस हो जाएगा, वर्चुअल फोकस, ठीक है, ओके। इट फॉर्म्स अ रियल फोकस एंड इट फॉर्म्स अ वर्चुअल फोकस। ये भाई साहब आपका रियल फोकस हो गया और ये हो गया आपका वर्चुअल फोकस, ठीक है। इट इज थिक इन द सेंटर एंड थिन एट द एजेस। तो आपका भाई साहब ऑब्वियस सी बात है, आपका कॉन्वेक्स लेंस क्या हो जाएगा, थिक एट द सेंटर, सेंटर पे थिक होगा और थिन एट द एजेस, ठीक है। इट इज थिन एट द सेंटर एंड थिक एट द एजेस, ठीक है, थिन एट द सेंटर एंड थिक एट द एजेस। आर वी क्लियर ऑन दिस वन पीपल? हम क्लियर है भाई साहब? आर वी क्लियर? ओके ओके ओके, इसको लिख लीजिए भाई साहब, तब तक फटाफट फटाफट। ये डिफरेंस भाई साहब बहुत बार पेपरों में पूछा जा चुका है। ये भी लेंस है आपका। अगर आप चश्मा पहनते होंगे तो चश्मे को फील करके आप बता सकते हैं कि किस तरीके का लेंस है, कॉन्वेक्स, कॉनकेव। कभी कभी आपका इस तरीके का लेंस भी होता है, जैसे समझ लो थोड़ा बहुत आपका कॉन्वेक्स डाल दिया और एक ऐसा डाल दिया, प्लेनो कॉनकेव, ऐसा भी होता है, ठीक है। जब आप आई डॉक्टर के पास जाते हैं, एक्चुअली डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं है, कोई भी नो जो ऑप्टिशियन होता है उसके पास जब आप जाते हैं तो वो लोग आपको ऊपर एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म करते हैं, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है, इतने पास लाएंगे, अच्छा ये बताइए कौन सा अल्फाबेट है। तो बेसिकली वॉट दे आर ट्राइंग टू लोकेट इज योर फोकल लेंथ ऑफ योर आइज, और उसी के हिसाब से वो चश्मा रिकमेंड करते हैं और बनाते भी हैं, ठीक है। सो ये जितने भी आपको चीज़ें दिख रही हैं वो ऑलमोस्ट लेंसेज है। कोई भी स्फेरिकल चीज़ अगर आपको दिखती है, ठीक है, जो सीधा नहीं है, थोड़ा सा भी अगर कर्व आता है तो वो लेंस हो जाएगा, थोड़ा सा भी, ठीक है, मतलब समझ लो ये ऑलमोस्ट सीधा मिरर है, अगर सीधा अगर है कोई लेंस है तो ये आपका भाई साहब ये सीधा, ये ग्लास स्लैब है, लेकिन थोड़ा सा भी अगर कर्व आता है, थोड़ा सा भी, तो ये लेंस हो जाएगा, ठीक है। आपका टीवी एक टाइप का लेंस टाइप का होता है, ठीक है, तो बहुत सारी चीज़ें आपके लेंस टाइप की होती हैं, ठीक है। आर वी डन? ओके ओके ओके। कॉमन टर्म्स आपके भाई साहब क्या हो जाएंगे, तो आपका देखो कैसे बना रहेगा कॉन्वेक्स लेंस। तो आपने एक स्पीयर लिया रहेगा, ग्लास स्पीयर है ये, और आपने एक दूसरा ग्लास स्पीयर है, ठीक है, इन दोनों के बीच में से ये पोर्शन आपने काट लिया, तो ये बन गया आपका क्या, कुछ टाइप का लेंस बना, ये कॉन्वेक्स लेंस बन गया ये, दिस विल बी बेसिकली अ कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है, ओके। सो ये बन जाएगा आपका कॉन्वेक्स लेंस। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसका एक सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा और इसका भी भाई साहब एक सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा, ठीक है, तो ये हो गया C1 एंड लेट्स से दैट इज C2, ठीक है। तो आपका इसी तरह से देखो कॉनकेव लेंस बनता है। आपने कैसे बनाया भाई साहब, यहाँ पे इस तरह से इनके पार्ट्स को उठाकर आपने कॉनकेव लेंस बना, एक्चुअली में ये अंदर जाएगा, ठीक है, तो इतना पार्ट उठाकर भाई साहब आपने क्या बना दिया है, कॉनकेव लेंस, ठीक है। द सेंटर ऑफ स्पीयर्स हुज पार्ट्स फॉर्म द सर्फेसेस ऑफ द लेंसेज आर कॉल्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ द लेंसेज। तो ये भाई साहब सेंटर ऑफ फर्स्ट स्पीयर, सेंटर ऑफ सेकेंड स्पीयर, तो सेंटर ऑफ द स्पीयर्स हुज पार्ट फॉर्म सर्फेसेज ऑफ द लेंसेज आर कॉल्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ द लेंसेज। इसको लिख लीजिए भाई साहब जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट क्विक क्विक पीपल। हम The center of the spheres whose parts form surfaces of the lenses are called the center of curvature of the lenses. ये भाई साहब center of curvature हो जाएंगे lenses के, ठीक है, C1 and C2। तो ये हो गया भाई साहब आपका R1 and R2। Center of curvature क्या हो जाएगा, radius of the sphere whose parts form surfaces of the lenses
आर कॉल्ड द रेडियाई ऑफ कर्वेचर ऑफ द लेंसेज. तो ये आपका रेडियस ऑफ द स्पीयर हो गया आर वन एंड आर टू. ठीक है, क्लियर है? आर वी क्लियर ऑन दिस वन पीपल? हम तो इसको अपन क्या बोलेंगे, देखो इसको क्या बोलेंगे, कॉनकेवो कॉन्वेक्स लेंस. ठीक है, दिस इज बेसिकली अ कॉनकेवो कॉन्वेक्स लेंस. ठीक है, और भाई साहब यहां पे देखो इस तरह से आपका, ठीक है, तो इस तरह से बनाना है. देखो दो स्पीयर्स लिए गए थे, एक ये स्पीयर और एक ये स्पीयर, और उनके बीच में ये टुकड़ा काटा गया. तो दिस इज बेसिकली अ कॉनकेवो कॉन्वेक्स लेंस. ठीक है, दिस इज नोन एज अ कॉनकेवो कॉन्वेक्स लेंस. इसका पॉजिटिव मिनिस्कस होता है. मिनिस्कस मतलब इसको कैसे समझाया जाए, मिनिस्कस दिख रहा है क्या भाई साहब? नहीं, इसमें नहीं दिखेगा. किसी के पास पानी का बॉटल है क्या जो दिखे? नहीं नहीं ऐसा नहीं, जो दिखे. प्लेन पानी का बॉटल है क्या? नहीं यार ये नहीं चलेगा. प्लेन प्लेन नहीं, नहीं वैसा नहीं, ऐसा प्लेन पानी का बॉटल नहीं है. ठीक है, चलिए. आपने देखो ऐसा देखा रहेगा, मिनिस्कस मतलब समझा रहा हूँ क्या है, समझ लो ये कोई ग्लास है. ठीक है, ये ग्लास है देखो. ठीक है, इसमें आपको ना पानी का जो लेवल है वो ऐसा नहीं होता है, ये एक्चुअली में थोड़ा सा ऐसे होता है, टी एम ऐसा होता है. देखो ध्यान से देखना. ठीक है, इसको अपन बोलते हैं मिनिस्कस. ये जो थोड़ा सा कर्व आता है, आप जरा सही सीधे से बैठेंगे, ये क्लास है, इट्स वेरी ऑब्जेक्शनेबल. इस तरह से जब आप हम करते हैं, ठीक है, मैं ऐसे ही पढ़ाऊं कितनी बार, मैं आपको बोल रहा हूं नहीं दिख रहा तो सामने बैठिए ना, यहां पे भी जगह खाली है, किसी का यहां पे कोई प्लेस फिक्स नहीं है. People sit wherever they want to. ये आपका क्या हो जाएगा, देखिए पॉजिटिव मिनिस्कस हो गया. ठीक है, दिस इज बेसिकली पॉजिटिव मिनिस्कस. ठीक है, ये आपका मिनिस्कस मतलब ऐसा लेवल होता है, देखो इस तरह से लेवल होता है, इसको अपन मिनिस्कस बोलते हैं. तो ये आपका क्या हो गया, दिस इज ऑल्सो अ मिनिस्कस. समझ में आ रहा है? यही चीज हो रही है ना, देखो टेओ इसको ऐसे लेकर जाओ, यही तो हो रहा है. तो इसको अपन बोलते हैं पॉजिटिव मिनिस्कस. ठीक है, अगर आपने पानी डाला किसी ग्लास में तो ये ऐसे दिखेगा. समझ लो ग्लास आपका मतलब कांच का ग्लास है तो आपको ऐसे दिखेगा. अगर आपने मरकरी डाला ना भाई साहब, मरकरी, तो आपको ऐसे दिखेगा, देखो क्यों ऐसे दिखेगा. इसको अपन नेगेटिव मिनिस्कस बोलते हैं. उसी ग्लास में अगर आपने मरकरी डाला तो आपको इस तरह से दिखेगा, दिस इज नोन एज अ नेगेटिव मिनिस्कस. क्या ये समझ में आ रहा है? तो जब आपका मिनिस्कस क्या हो, पॉजिटिव, मतलब इसको अगर उठाकर लेकर जाऊं मैं तो ऐसे हो जाएगा. तो पॉजिटिव मिनिस्कस आपका क्या हो जाएगा, ऐसा प्लेन कॉन्वेक्स. ठीक है, ओके, ये हो गया आपका कॉन्वेक्सो कॉन्केव, दिस इज नोन एज कॉन्वेक्सो कॉन्केव लेंस. और इसका मिनिस्कस क्या हो जाएगा, इसका मिनिस्कस हो जाएगा भाई साहब नेगेटिव मिनिस्कस. ठीक है, ओके, प्रिंसिपल एक्सिस भाई साहब क्या हो जाएगा, व्हाट इज द प्रिंसिपल एक्सिस, द इमेजिनरी लाइन पासिंग थ्रू बोथ सेंटर्स ऑफ कर्वेचर इज कॉल्ड द प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ द लेंस. तो दोनों भी सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो इमेजिनरी लाइन पास करती है वो हो जाता है आपका प्रिंसिपल एक्सिस, दैट इज नोन एज द प्रिंसिपल एक्सिस. ठीक है, जिसको फटाफट से लिख लीजिए. देखो आपके जो सवाल बनेंगे ना, मैं आपको प्रैक्टिकली बता रहा हूँ, वो सवाल आपके ऐसे R1 R2 नहीं रहेंगे. जनरली आपका R1 और R2 बराबर रहेगा जनरली. ठीक है, R इज इक्वल टू R1 इज इक्वल टू R2, ये बराबर ही होगा. या लेकिन स्ट्रक्चर को समझने में ये लगता है. ठीक है, आपके जो लेंसेज बनते हैं, जो आपके यू नो चश्मे बनते हैं, वो बेसिकली ऐसे R1 और R2 में बनते हैं, वो उनके सेम रेडियस नहीं होते हैं. जनरली जब हम बनाते हैं लेंसेज तो आपके R1 और R2 भाई साहब सेम रेडियस के नहीं होते हैं. यहाँ पे हमने R1 R2 सेम ले लिया है.
सेंटर ऑफ कर्वेचर, समझ में आ रहा है भाई साहब व्हाट इज सेंटर ऑफ कर्वेचर? तो यहाँ पे आपके दो स्पीयर्स हैं, उन दो स्पीयर्स का अलग अलग सेंटर ऑफ कर्वेचर है और उन दो स्पीयर्स के एक पोर्शन को काट कर एक भाई साहब बनाया गया है लेंस, ठीक है? ओके, अभी इन दो स्पीयर्स के सेंटर को लाइन जो ज्वाइन करता है उसको अपन क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ द लेंस, ठीक है? ओके, जनरली आपका R1 और R2 यहां पे बराबर होगा, जो सवाल आपके इस लेवल में बनेंगे। ऑप्टिकल सेंटर भाई साहब क्या हो जाएगा? ऑप्टिकल सेंटर मतलब देखो यहां पे ऑप्टिकल सेंटर कहता बनता है, ये हो गया आपका प्रिंसिपल एक्सिस। प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है? दोनों जो स्पीयर्स हैं जिनका ये लेंस पार्ट है उनके सेंटर्स को अगर आप ज्वाइन करेंगे तो अपने को क्या मिलेगा? प्रिंसिपल एक्सिस। और अगर मैंने इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर दिया तो ये हो गया, जहां पे ये दोनों इंटरसेक्ट होते हैं उसी को अपन बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है? द ऑप्टिकल सेंटर, ओके ओके ओके। सो ऑप्टिकल सेंटर से अगर कोई रे ऑफ लाइट जाएगा, ध्यान दीजिएगा, वो अनडेविएटेड जाएगा। एनी रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर विल एक्चुअली गो अनडेविएटेड, ठीक है? एनी रे ऑफ लाइट, ठीक है? ओके, सो व्हाट इज बेसिकली द ऑप्टिकल सेंटर बच्चा पार्टी, ठीक है? एनी रे ऑफ लाइट विच एक्चुअली पासिस थ्रू, ये आपका एक्सिस हो गया बेसिकली, ठीक है? दिस इज द एक्सिस, ठीक है? इसमें से कोई भी पास करेगा तो ये फोकस पे कन्वर्ज होगा, ठीक है? सो द पॉइंट इनसाइड द लेंस ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस थ्रू विच लाइट रे पासिस विदाउट चेंजिंग देयर पाथ इज कॉल्ड द ऑप्टिकल सेंटर ऑफ द लेंस। तो यहां से अगर कोई लाइट जाएगा, कोई रे ऑफ लाइट, ठीक है, इस ऑप्टिकल सेंटर से, तो वो अनडेविएटेड जाएगा। यहां से अगर जाएगा तो इट विल बेसिकली पास अनडेविएटेड, दैट इज नोन एज द ऑप्टिकल सेंटर। फटाफट से इसको लिख लीजिए भाई साहब, क्विक क्विक क्विक, ये आपके डेफिनेशन टर्म्स हैं, जल्दी लिखना है भाई साहब। डन डन डन। द पॉइंट इनसाइड अ लेंस ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस थ्रू विच लाइट रे पासिस विदाउट चेंजिंग देयर पाथ इज कॉल्ड द ऑप्टिकल सेंटर ऑफ द लेंस, ठीक है? इसको भाई साहब अपन क्या बोलेंगे? ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है? प्रिंसिपल फोकस तो आपका कॉन्वेक्स लेंस हो गया, तो कॉन्वेक्स लेंस हो गया भाई साहब। प्रिंसिपल फोकस क्या हो जाएगा? दिस बेसिकली कॉन्वेक्स लेंस, दिस इज द प्रिंसिपल फोकस, ठीक है? When light rays parallel to the principal axis are incident on a convex lens, they converge to a point on a principal axis. This point is called the principal focus of the lens. तो इसको अपन क्या बोलेंगे भाई साहब? Principal focus. When light rays parallel to the principal axis, after भाई साहब आपका refraction, they will pass through a point which is called the principal focus. ठीक है? Clear है? तो आपका भाई साहब अगर rays of light ऐसे आए हैं तो they will converge at this. ठीक है? These are known as the principal focus. ओके ओके ओके। F1 एंड F2 आर कॉल्ड द प्रिंसिपल फोकाई ऑफ द कॉन्वेक्स लेंस। तो F1 और F2 दोनों भी क्या हो जाएंगे भाई साहब? प्रिंसिपल फोकाई ऑफ द कॉन्वेक्स लेंस। क्लियर है? देखो उस तरफ से जब आएगा रे ऑफ लाइट तो इस फोकस पे कन्वर्ज करेगा, इस तरफ से जब पैरेलल रे ऑफ लाइट आएगा तो इस फोकस पे कन्वर्ज करेगा। तो आप देख लीजिए यहाँ पे दो प्रिंसिपल फोकाई होंगे, समझ में आ रहा है? जैसे मिरर्स में आपका एक ही होता है, ठीक है? कॉन्वेक्स या कॉनकेव मिरर में आपका एक ही प्रिंसिपल फोकस होता है, लेंसेज में हमेशा दो प्रिंसिपल फोकस होते हैं, ठीक है? क्लियर है? आर वी क्लियर ऑन दिस वन पीपल? हम ठीक है? ओके, कॉनकेव लेंस में आते हैं भाई साहब। व्हाट इज कॉनकेव लेंस? तो कॉनकेव लेंस में इट विल ऐसा, अगर रे ऑफ लाइट इधर से आया तो इट विल बेसिकली अपीयर टू बी कमिंग फ्रॉम दिस पॉइंट, ठीक है? इट विल अपीयर टू बी कमिंग फ्रॉम दिस पॉइंट, दिस इज वन। व्हेन रेज ऑफ लाइट पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आर इंसिडेंट ऑन अ कॉनकेव लेंस, जब ये कॉनकेव लेंस पे इंसिडेंट होते हैं दे डाइवर्ज एंड अपीयर टू बी कमिंग फ्रॉम अ पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस। So they appear to be coming from a point. ये appear to be है, ठीक है? Appear to be coming from a point, ठीक है? When light rays parallel to the principal axis are incident on a convex lens, they converge to a point on the principal axis. This point on is the principal focus of the lens, ठीक है? ये आपका principal focus हो जाएगा, ठीक है? F1 and F2 are the principal foci of the
कॉनकेव लेंस, ये आपके कॉनकेव लेंस के प्रिंसिपल फोकाई हो जाएगी। क्लियर है भाई साहब? ये हो जाएगा कॉन्वेक्स लेंस का हो जाएगा आपका रियल फोकस, और कॉनकेव लेंस का आपका क्या हो जाएगा भाई साहब? वर्चुअल फोकस। कॉन्वेक्स लेंस का आपका रियल फोकस हो रहा है। रियल फोकस क्यों है? क्योंकि देखो अगर इंसिडेंट रे इस तरफ से है तो फोकस आपका इधर है, मतलब इंसिडेंट रे के ऑपोजिट साइड में अगर आपका फोकस होता है तो उसको अपन बोलेंगे रियल फोकस, और इंसिडेंट रे के सेम साइड में अगर आपका फोकस होता है तो उसको अपन बोलेंगे वर्चुअल फोकस। क्या ये समझ में आ रहा है भाई साहब? ठीक है, तो इस तरह से अपन बोल सकते हैं कॉन्वेक्स लेंस और कॉनकेव लेंस। चलिए फटाफट से इसको लिख लीजिएगा, रियल फोकस और वर्चुअल फोकस। ओके, फोकल लेंथ क्या हो जाएगा भाई साहब? ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस जो डिस्टेंस होता है उसको अपन बोलते हैं फोकल लेंथ। द डिस्टेंस बिटवीन द ऑप्टिकल सेंटर एंड द प्रिंसिपल फोकस इज नोन एज द फोकल लेंथ। द डिस्टेंस बिटवीन द ऑप्टिकल सेंटर एंड द प्रिंसिपल फोकस ऑफ अ लेंथ इज कॉल्ड द फोकल लेंथ। ठीक है, आप जब चश्मा पहनते हैं तो चश्मे का एक पावर होता है ना? कितना पावर है नहीं मालूम। ओके, तो ये पावर कहाँ से आता है? ये पावर की जो रीडिंग होती है प्लस 1.5 होता है, किसी का माइनस 2 होता है, किसी का प्लस 3 होता है, ऐसे जो पावर होते हैं वो कहाँ से आते हैं? वेयर डू यू गेट इट फ्रॉम? तो पावर होता है भाई साहब ये 1/ फोकल लेंथ। ये जो फोकल लेंथ है इसी का रेसिप्रोकल ही पावर होता है। ठीक है, तो ये 1/ अभी जैसे समझ लो कहीं पे फोकल लेंथ 10 है तो ये हो गया आपका 0.1 डायोप्टर। इसको अपन बोलते हैं 0.1 डायोप्टर। क्लियर है, समझ में आ रहा है? तो दिस इज कॉल्ड डायोप्टर। क्लियर है पीपल हम? ओके ओके ओके, तो ये हो गया आपका फोकल लेंथ। दिस इज बेसिकली नोन एज द फोकल लेंथ। क्लियर है तो आपके फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में जो डिस्टेंस होता है बच्चा पार्टी उसको बोला जाता है फोकल लेंथ, और इसी का रेसिप्रोकल मतलब 1/f ये क्या हो जाएगा आपका पावर। ठीक है, जब हम बोल रहे हैं ना पावर ऑफ अ लेंस, भूकंप आ रहा है क्या बच्चा? ठीक है, 1/f तो ये हो जाएगा आपका डायोप्टर। क्लियर है पीपल हम? आर वी क्लियर? यही आपका जो पावर आप बोलते हैं ना, मेरा चश्मे का पावर 1.5 है या -1.5 है, ये वही है 1/f। ठीक है, 1/f तो ये हो जाएगा आपका भाई साहब 1/f, यही होता है आपके चश्मे का पावर। ठीक है, क्लियर है? ओके, तो आप बोलोगे भाई साहब कहीं पे हमारे चश्मे का पावर पॉजिटिव होता है कहीं पे नेगेटिव होता है, तो हम देखेंगे। जैसे आपने कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर में भी आपका एक का फोकल लेंथ नेगेटिव होता है और एक का पॉजिटिव, याद है? कॉनकेव मिरर में कौन सा फोकल लेंथ पॉजिटिव, किस मिरर में, मिरर की बात कर रहा हूँ, किसका फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है? कॉन्वेक्स का फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है और कॉनकेव का फोकल लेंथ आपका नेगेटिव होता है। वैसे ही आपके कॉनकेव और कॉन्वेक्स लेंसेज में भी आपका एक का फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है और एक का नेगेटिव। तो जब आप पावर निकालते हो तो जिसका पॉजिटिव होगा उसका आ जाएगा भाई साहब पॉजिटिव पावर, जिसका फोकल लेंथ नेगेटिव होगा उसका नेगेटिव पावर आ जाएगा। आर वी क्लियर टू दिस वन पीपल? हम समझ में आता हम? ओके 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 ओके, ये है भाई साहब सब आपके लेंसेस का कमाल। ठीक है, ओके, तो अगर आप किसी लेंस को देखेंगे दिस विल बी बेसिकली व्हाट अ लेंस। ठीक है, ये आपका एक लेंस है, कॉन्टैक्ट लेंस जो लोग पहनते हैं ये इतना ही छोटा होता है। ठीक है, दिस इज दैट स्मॉल। ठीक है, तो अगर रे डायग्राम आप बनाएंगे तो कैसे लेंसेस के रे डायग्राम बनते हैं बेसिकली? ठीक है, दीज आर ऑल लेंसेस। ठीक है, आप हर चीज को, आपका जो आई लेंस है वो भी एक लेंस है, आपका ये जो आई है दैट इज ऑल्सो अ लेंस। ठीक है, जो आपके आंखों के बीच में एक, ये आपकी, ये आपके नयन भाई साहब, ठीक है, इसके बीच में नयन की पुतली, ठीक है, और यहाँ पे है आपका लेंस, इतना छोटा सा आपका लेंस होता है। और हर चीज का, आप हर चीज को उल्टा देखते हैं। ठीक है, मैकेनिकली अगर देखा जाए तो हर चीज का आपकी आंखों में उल्टा इमेज बनता है, हर चीज का। आप एक ट्रक को भी भाई साहब उल्टा ही देखते हैं। ठीक है, दैट्स हाउ, ये दिखा दे ना, देखो ये ऐसा ही दिखता है आपको, आपका ब्रेन इसको सीधा करता है। ठीक है, आपके ब्रेन में जो मैसेजेस जाते हैं उससे ये सीधा होता है। ठीक है, तो अगर किसी इंसान का ब्रेन का पार्ट काम ना कर रहा हो आई साइट में तो उसको हर चीज उल्टी दिखेगी। ठीक है, फिर ब्रेन इंटरप्रेट नहीं कर पाएगा। ठीक है, क्लियर है? तो ये आपका देखो जिस तरह से एक लेंस में आपको ये पहाड़ वगैरह सब उल्टे दिख रहे हैं, वैसा ही एग्जैक्टली हमारी आंखों से भी हर चीज की जो इमेज बनती है ऐसी ही होती है।
ये जब सिग्नल हमारे ब्रेन में जाता है तो वो उसको सीधा कर देता है, ठीक है, एक्चुअली वो रोटेट करके उसको सीधा करता है, ठीक है, क्लियर है। सो एवरीथिंग लेंस शोइंग अ डिमिनिश्ड एंड इनवर्टेड इमेज, तो हमको भाई साहब इस तरह के इमेजेस दिखते हैं लेंस से, ठीक है, हमारे आई लेंस से, दूसरे लेंस की बात नहीं कर रहे अपन के आई लेंस से ये दिखता है। बट एट वॉट डिस्टेंस इज इट फॉर्म, तो हम यहाँ पे रे डायग्राम्स, किसी को रे डायग्राम्स फॉर मिरर्स याद हैं, वॉट इज इट रे मिरर, रे डायग्राम जो मिरर का हम बनाते थे उसमें क्या रूल्स अप्लाई होते थे, अ रे ऑफ लाइट विच इज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन पासेस थ्रू द फोकस फॉर अ कॉन्केव मिरर एंड फॉर अ कॉन्वेक्स मिरर इट अपीयर्स टू बी कमिंग फ्रॉम द फोकस। दूसरा क्या था, अ रे ऑफ लाइट विच पासेस थ्रू द सेंटर ऑफ कर्वेचर गोज अनडेविएटेड। और तीसरा क्या था भाई साहब आपका, अ रे ऑफ लाइट विच पासेस थ्रू द फोकस और अपीयर्स टू बी पासिंग थ्रू द फोकस इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन। ये सब तमाम आपके रूल्स और लॉज थे फॉर ड्रॉइंग रे डायग्राम्स। ऐसे ही कुछ रूल्स आपके इसमें भी अप्लाई होते हैं, तो हम रूल्स को अप्लाई करें उससे पहले हमको समझना पड़ेगा कि रे डायग्राम बेसिकली बनता कैसे, हाउ इज अ रे डायग्राम बेसिकली फॉर्म। तो ये समझ लीजिए आपका प्रिंसिपल एक्सिस हो गया, ये ऑप्टिकल सेंटर हो गया, ये आपका हो गया भाई साहब एक्सिस, ठीक है, तो आप इस तरह से इसको बना लीजिए, ठीक है, प्रोटेक्टर लिया और ये बन गया भाई साहब आपका एक, किस टाइप का लेंस बना, व्हाट इज दिस टाइप ऑफ लेंस, कॉन्वेक्स टी कॉन्केव, कॉन्वेक्स, ओके। देखो ये किस टाइप का लेंस है इसको थोड़ा सा रिकॉल कीजिए, आपने दो टाइप के मिरर्स देखे होंगे, आपका एक होता है ये वाला मिरर कौन सा होता है कॉन्केव, ठीक है, और ये वाला मिरर आपका कौन सा होता है भाई साहब कॉन्वेक्स। तो ये वाला सरफेस देखो इस पर लाइट आती है ना, तो यहाँ पे भी देखो ये वाला सरफेस क्या है इस पर लाइट आ रही है, तो ये क्या हो जाएगा आपका कॉन्वेक्स मिरर हो जाएगा। तो फर्स्ट सरफेस आपका यहाँ पे क्या है कॉन्वेक्स मिरर है, सॉरी कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है, दिस बेसिकली अ कॉन्वेक्स लेंस, ओके। तो आपका समझ लीजिए यहाँ पे, ओके, आपने देखो मिरर में भी पढ़ा था कि आपका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है आर दैट इज ट्वाइस ऑफ फोकल लेंथ, ये पढ़ा था भाई साहब याद है, रेडियस ऑफ कर्वेचर इज ट्वाइस ऑफ फोकल लेंथ, यहाँ पे भी वही होगा, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं किस रेडियस, तो ये आपका F1 हो गया, ये हो गया आपका ट्वाइस ऑफ F1, दैट विल बी, तो इसका मतलब अगर मैं एक कंपस लूँ और एक सर्कल ड्रॉ करूँ किस रेडियस से, ये वाले रेडियस से, तो ये है भाई साहब एक हिस्सा इसका मिल रहा है, तो ये हो गया भाई साहब 2F1, दैट इज R, R1 भी बोल सकते हैं अपन इसको, ठीक है, इसको अपन क्या बोल सकते हैं भाई साहब R1 भी बोल सकते हैं, लेकिन हम जनरली 2F1 ही लिखते हैं, ठीक है। इसी तरह से भाई साहब F2 एक इधर होगा, ठीक है, और उसका 2F2 इधर होगा, समझ में आ रहा है। तो 2F2 क्या होगा, जहाँ से मैं अगर कंपस को रखूँ और इतना डिस्टेंस लूँ तो ये भाई साहब एक सर्कल बन जाएगा, ठीक है। सो दैट विल बी F2 एंड 2F2, ठीक है, दिस विल बी F2 एंड 2F2, क्लियर है, समझ में आ रहा है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू कॉन्फिगर, ये भाई साहब मिरर के डायमेंशन से, ये आपके लेंसेज के डायमेंशन से जो आपको लिखने हैं, ऑप्टिकल सेंटर F1, 2F1, F2 एंड 2F2, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है पीपल, हम आर वी क्लियर ऑन दिस वन, ठीक है, ओके। तो रूल्स फॉर मेकिंग रे डायग्राम, पहला, When the incident ray is parallel to the principal axis, the refracted ray passes through the principal focus. जब आपका incident ray किसके axis के किसके बराबर हो भाई साहब, principal axis के, और principal axis कौन सा होता है, What is the principal axis? जल्दी जल्दी बचा पड़ी, ये फटाफट ही conversions mind में चलने चाहिए। Principal axis अपन किसको बोलते हैं, The line which joins the center of curvatures, C1 और C2 को जो join करता है उसको अपन बोलते हैं principal axis, ठीक है। एक साइड के C1 और एक साइड के C2 को जो ज्वाइन कर रहा है उसको अपन बोलेंगे प्रिंसिपल एक्सिस। इस प्रिंसिपल एक्सिस के जो भी इंसिडेंट रे पैरेलल होगा वो या तो फोकस से पास करेगा या तो अपीयर करेगा टू बी पासिंग फ्रॉम द फोकस। व्हेन द इंसिडेंट रे इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस द रिफ्रैक्टेड रे, यहां पे भाई साहब रिफ्लेक्टेड नहीं है, रिफ्रैक्टेड है, रिफ्रैक्टेड मतलब मीडियम को पास कर रहा है, मीडियम से रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है, रिफ्रैक्टेड रे पासस थ्रू द प्रिंसिपल फोकस और appears to be passing through the principal focus, यहाँ पे हम देख सकते हैं और appears to be passing और appears to be passing through the principal focus, through the principal focus, ठीक है। When the incident ray is parallel to the principal axis, the refracted ray passes through the principal focus और appears to be passing through the principal focus, पहला रूल है, इसको लिख लीजिए फटाफट, ठीक है। तो अगर आपका समझ लीजिए ये कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है, अगर समझ लो भाई साहब कॉन्वेक्स लेंस है, ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस हो गया, समझ लो ये हो गया F1, ये हो गया भाई साहब 2F1, ठीक है, ये हो गया भाई साहब आपका F2 और ये हो गया आपका 2F2,
अगर समझ लो भाई साहब रे ऑफ लाइट है विच इज पैरेलल टू, तो आपका ये रे ऑफ लाइट है विच इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, आफ्टर रिफ्रैक्शन इट विल पास थ्रू द फोकस, ठीक है, आफ्टर रिफ्रैक्शन, ये भी भाई साहब पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है, आफ्टर रिफ्रैक्शन इट विल पास थ्रू द फोकस। अगर आपका भाई साहब है यहाँ पे क्या कॉनकेव लेंस, ठीक है, कॉनकेव लेंस का प्रिंसिपल एक्सिस बना लीजिए, ये हो गया इसका ऑप्टिकल सेंटर, ये हो गया लेट से एफ वन, ये हो गया भाई साहब टू एफ वन, ये हो गया लेट से एफ टू, सॉरी ये वाला एफ वन और ये वाला टू एफ वन ले लेते हैं, ये वाला ले लिया आपने एफ टू और टू एफ टू, अ रे ऑफ लाइट विच इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन अपीयर्स टू डाइवर्ज, और ये डाइवर्ज होता हुआ इधर से पास कर रहा है, ठीक है, अ रे ऑफ लाइट विच इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस अपीयर्स टू डाइवर्ज, और ये डाइवर्ज होता हुआ भाई साहब इधर से पास कर रहा है, ठीक है, क्लियर है। सो ईदर इट पासिस थ्रू द प्रिंसिपल फोकस और अपियर्स टू पास थ्रू द प्रिंसिपल फोकस, क्या ये समझ में आ रहा है? देखो ये वाला जो है ना ये अपियर करेगा, इसको अगर अपन पीछे खींच लेंगे रिफ्रैक्टेड रेस को, तो ये अपियर करेगा कि फोकस से पास हो रहा है, भले ये एक्चुअल फोकस से ना पास हो रहा हो, ठीक है। सो ईदर इट पासिस फ्रॉम द फोकस और इट अपियर्स टू बी पासिंग थ्रू द फोकस, आर वी क्लियर ऑन दिस वन पीपल? और हर लेंस का चाहे वो कॉनकेव हो चाहे कॉन्वेक्स, दो फोकस होंगे और दो रेडियस ऑफ कर्वेचर होंगे, ठीक है। तो f1 एंड 2f1, ये हो गया आपका 2f1 जो है ये हो गया रेडियस ऑफ कर्वेचर r1, f2 एंड 2f2 ये हो गया रेडियस ऑफ कर्वेचर r2, ठीक है, क्लियर है, ओके। तो ये रे डायग्राम बनाने का पहला नियम है किसमें भाई साहब, तो आपका देखो समझ लो ये एक कौन सा लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है, f1 और f2 दिया हुआ है, तो कोई रे ऑफ लाइट आपने लिया विच इज पैरेलल, दिस इज इंसिडेंट रे विच इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, After refraction, it will pass through the F2. ये भाई साहब F2 से पास होगा, ठीक है, it will pass through F2, ठीक है। इसी तरह से अगर आपने भाई साहब, तो रूल टू क्या हो जाएगा, When the incident ray passes through the principal focus, the refracted ray is parallel to the principal axis. तो समझ लो भाई साहब यहाँ पे आपका एक कॉन्वेक्स मिरर है, सॉरी लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है, ये हो गया भाई साहब आपका F1 और ये हो गया आपका F2, ठीक है, ये आपका भाई साहब हो गया ऑप्टिकल एक्सिस, ये हो गया ऑप्टिकल सेंटर, रे ऑफ लाइट एक ऐसे जा रहा है भाई साहब, देखो टेओ ऐसे जा रहा है भाई साहब, रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू द फोकस आफ्टर रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन के बाद ये क्या हो जाएगा बच्चा बाड़ी, विल बी पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है, आफ्टर रिफ्रैक्शन इट विल बी पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस। अगर समझ लो भाई साहब आपका है कॉनकेव लेंस, ठीक है, कॉनकेव लेंस, तो ये क्या हो जाएगा बोलो, रे ऑफ लाइट विच अपियर्स, समझ लो कोई रे ऑफ लाइट है और ऐसे आ रहा होगा, देखो ऐसे आ रहा है, और समझ लो अगर हमने इसको पीछे खींच दिया तो लेट से इट इज अपियरिंग टू बी पासिंग फ्रॉम द फोकस, तो आफ्टर रिफ्रैक्शन इट विल बी पासिंग, इट विल बी बेसिकली पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस। अ रे ऑफ लाइट, ये इंसिडेंट रे है भाई साहब, दिस इज इंसिडेंट रे, अ रे ऑफ लाइट विच अपियर्स, तो लेट से आपका ये एफ टू है, ठीक है, ये आपका भाई साहब लेट से एफ वन है, ठीक है, अ रे ऑफ लाइट विच अपियर्स टू पास फ्रॉम द फोकस आफ्टर रिफ्रैक्शन विल बी पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। When the incident ray passes through the principal focus, or अपन लिख सकते हैं or appears to pass or appears to pass through the principal focus or appears to pass through the principal focus, the refracted ray is parallel to the principal axis, ठीक है, clear है? चलिए भाई साहब इसको लिख लीजिए फटाफट फटाफट क्विक क्विक, डन, ठीक है, ओके। तो अभी देख लेते हैं, देखो जैसे यहां पे रे ऑफ लाइट विच अपीयर विच पासिस फ्रॉम द फोकस, अगर इधर से कोई रे ऑफ लाइट गया तो आफ्टर रिफ्रैक्शन इट विल बी पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, अगर इधर से कोई रे ऑफ लाइट गया आफ्टर रिफ्रैक्शन इट विल बी पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है, रे ऑफ लाइट विच पासिस थ्रू द प्रिंसिपल फोकस, ये आपका रे ऑफ लाइट है, इंसिडेंट रे है, आफ्टर रिफ्रैक्शन इट विल बी पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है, क्लियर है,
ओके इसी तरह से ओके रूल नंबर थ्री, व्हेन द इंसिडेंट रे पासेस थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर, ऑप्टिकल सेंटर क्या होता है बोलो, ये देखो हर एक मिरर का क्या कहते हैं लेंस का एक ऐसा सीधा लाइन होगा ठीक है, और ये प्रिंसिपल एक्सिस, जहां पे प्रिंसिपल एक्सिस और ये मिट कर रहा हो उसको अपन बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे समझ लो भाई साहब ये आपका एक लेंस है ठीक है, ये आपका एक लेंस है, तो ये वाला और ये वाला जहां पे मीट कर रहा, कौन है भाई साहब ये, हु इज दिस समबडी फ्रॉम आउटसाइड, कौन है सेंटर, तो आपका भाई साहब इंसिडेंट रे अगर ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रहा हो ठीक है, अगर इंसिडेंट रे है और ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रहा हो तो ये अनडेविएटेड जाएगा ठीक है। व्हेन द इंसिडेंट रे पासेस थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर इट पासेस विदाउट चेंजिंग द डायरेक्शन, तो अगर ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रहा हो तो इट विल नॉट चेंज इट्स डायरेक्शन, ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रहा हो इट विल नॉट चेंज इट्स डायरेक्शन, एनी रे ऑफ लाइट विच पासेस थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर विल नॉट चेंज इट्स डायरेक्शन। क्या ये समझ में आ रहा है भाई साहब, बहुत बढ़िया, और ये दोनों भी लेंसेज के लिए एप्लीकेबल है। अगर आप यहाँ पे भाई साहब एक ये वाला लेंस ले लेते हैं तो यहाँ पर भी ये भाई साहब एप्लीकेबल होगा, रे ऑफ लाइट इट इज नॉट गोइंग टू चेंज इट्स डायरेक्शन, क्लियर है भाई साहब, आर वी क्लियर, बहुत है बढ़िया भाई साहब, बहुत बहुत बढ़िया ठीक है। तो ये रे ऑफ लाइट है, देखो इंसिडेंट रे है ठीक है, इंसिडेंट रे विच इज पासिंग थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर, इंसिडेंट रे पासिंग थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर इज दिस इज बेसिकली द रिफ्रैक्टेड रे, ये आपका रिफ्रैक्टेड रे है, देखो कोई चेंज नहीं आया डायरेक्शन में ठीक है। ओके तो ये दूसरा रूल हो गया, रूल्स फॉर मेकिंग रे डायग्राम्स, तो अभी हम रे डायग्राम्स देखेंगे। पहले तो भाई साहब आपका ना सारे जितने भी आपके, जैसे देखो आपने जब मिरर पढ़ा था तो ज्यादा भी आपके केसेस किस पे थे भाई साहब, कॉनकेव मिरर पे थे ठीक है, सारे केसेस आपके किस पे थे, कॉनकेव मिरर पे, और कॉन्वेक्स मिरर पे तो एक ही केस बनता था भाई साहब है ना। देखो आप कभी कभी ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखेंगे, बिटवीन ऑप्टिकल सेंटर एंड फोकस, एट फोकस, बिटवीन फोकस एंड सेंटर ऑफ कर्वेचर, एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर, एट इन्फिनिटी, ऐसे अलग अलग पोजिशंस होते थे ऑब्जेक्ट के, और इन पोजिशंस के हिसाब से आपके भाई साहब इमेज डिस्टेंसेज होते थे। बहुत हंसी आ रही है तब से है ना ठीक है। सो ये आप अलग अलग पोजिशंस पे इन ऑब्जेक्ट्स को रखते थे ठीक है, यहाँ पे भी वही करेंगे, लेकिन आपने मैक्सिमम केस स्टडी किसका किया था भाई साहब, कॉनकेव मिरर का। कॉन्वेक्स मिरर में तो एक ही टाइप का इमेज बनता है, चाहे जहीं भी जहाँ पे भी ऑब्जेक्ट को रखो आपको भाई साहब एक वर्चुअल इमेज बनता ही दिखाई देगा ठीक है, तो कॉन्वेक्स मिरर का एक ही बनता है भाई साहब ठीक है। इस तरह से अगर आप लेंसेज का भी देखेंगे तो लेंसेज में ज़्यादा करके केसेस किसके बनते हैं, कॉन्वेक्स लेंसेज के ठीक है, बाकी आपके कॉन्केव के हार्डली कुछ बनते हैं, हार्डली ठीक है, कॉन्केव लेंस के उतने केसेस नहीं बनते हैं। जो आपको रिमेंबर करना है कि भाई साहब कहाँ पे हम ऑब्जेक्ट को रखें और इमेज कैसा और कहाँ बन रहा है, वो आपका ज़्यादा करके किस में रहेगा, कॉन्वेक्स लेंसेज में ठीक है, कॉन्केव लेंसेज में हार्डली आपका के। तो आपने देखो जब मिरर की स्टडी की थी तो दिस वॉज हार्डली देयर, मतलब एक ही केस बनता है इसमें, तो बाकी सारे केसेस इसके थे, मतलब बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर, एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, एट इन्फिनिटी, बिटवीन सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड फोकस, बिटवीन फोकस एंड पोल, एट फोकस, एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये सब तमाम केसेस थे ठीक है। व्हेन ऑब्जेक्ट इज प्लेस एंड वेयर द इमेज इज फॉर्म ठीक है, कॉन्वेक्स का हार्डली कुछ था, यहाँ पे उल्टा होगा, कॉन्वेक्स लेंसेज के ही आप ज्यादा करके क्या करोगे, कॉन्वेक्स लेंसेज के ही आप केस स्टडी करोगे, कॉन्केव के हार्डली ठीक है। तो फिलहाल आपको ये समझना है कि बार बार डायग्राम्स में आपको ये सब चीज़ें तो बनानी ही पड़ेंगी, एक लेंस तो बनाना ही पड़ेगा, प्रिंसिपल एक्सिस होगा, प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है, जो इनके दो सेंटर्स को ज्वाइन करेंगे, ये C1 एंड C2 है, एक्चुअली हम लिखने को तो 2F1 और 2F2 लिख रहे हैं लेकिन इट्स एक्चुअली C1 एंड C2 ठीक है। इस लाइन को ज्वाइन करेंगे तो ये प्रिंसिपल एक्सिस हो गया और ये हो गया, तो ये हो गया आपका ऑप्टिकल सेंटर F1 F2 2F1 2F2, इतना डायग्राम तो आपको बनाना ही पड़ेगा ठीक है। ओके चलिए भाई साहब आगे चलते हैं, इंसिडेंट रे रिफ्रैक्टेड रे, तो ये आपका इंसिडेंट रे, तो पहला रूल क्या हो गया, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस रिफ्रैक्टेड रे पासिंग थ्रू द फोकस ठीक है। सिंपल तरीके से अगर लिखेंगे, एनी रे ऑफ लाइट विच इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन पासिस थ्रू द फोकस, क्या ये समझ में आ रहा भाई साहब ठीक है, ठीक है इसमें आते हैं भाई साहब। दूसरा नियम क्या होगा भाई, सेकेंड रूल क्या है, देखो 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 आरुष भाई, मिस्टर मात्रे सेकंड रूल क्या है, पासेस थ्रू द, आप अटक क्यों रहे हैं मालूम है, क्योंकि वो एक ऐसा वर्ड है जो आपको है नहीं, फोकस ठीक है। व्हेन एन इंसिडेंट रे पासेस थ्रू द फोकस आफ्टर रिफ्रैक्शन इट इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस ठीक है, तो इंसिडेंट रे
passes through the focus parallel to the principal axis. An incident ray which is passing through the focus is parallel to the principal axis. ठीक है? Okay. अभी भाई साहब और भाई तब से बड़ी हंसी आ रही है तुमको. हाँ जी भाई, हंसते कहाँ से? 2F2 से. 2F2 से एक भी रे अभी तक नहीं गया है. आई वरद ऑप्टिकल सेंटर. ओके, तो ऑप्टिकल सेंटर से अगर कोई इंसिडेंट रे जाता है तो ये अनडेविएटेड होगा. ठीक है, अगर सेंटर से जाता होगा कोई रे तो ये अनडेविएटेड होगा. ठीक है, दिस विल बी पासिंग थ्रू ओ, इट गोज अनडेविएटेड, डज नॉट चेंज इट्स डिरेक्शन. ठीक है, आप एक ऐसे देश के निवासी हैं, इस चीज़ को समझ लीजिए अच्छी तरीके से, जहाँ पे भाई साहब जितना झोल एडुकेशन सेक्टर में होता है और किसी में नहीं होता. इतनी मारामारी है भाई साहब. ठीक है, आप आराम से फॉरेन से कुछ पढ़ के चले आएंगे, वहाँ पे ना ही आपका रिजर्वेशन पे कुछ चीज़ है, ना ही भाई साहब आपका यू नो ये सब झोल झपाटे होते रहते. देखो ना भाई साहब, चारों तरफ देख ही रहे हो कैसे न्यूज़ चल रहा है, क्या डिबेट चल रहा है. तो सोचो ना यार, तुम्हारे लिए जर्नी बहुत डिफ़िकल्ट है, अपने मेहनत से आगे बढ़ना बहुत डिफ़िकल्ट है, वैसे ही डिफ़िकल्ट है, और उसमें भी अगर आप कंजूसी करेंगे तो कैसे चलेगा भाई इन चीज़ों पे. मतलब 1.5 घंटे का फोकस भी अगर आप नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं तो हाउ वुड यू एक्चुअली गो हेड एंड प्रिपेयर अर सेल्फ फॉर द बिग लीग. प्लीज़ अंडरस्टैंड, यू आर इन अ वेरी टफ, वेरी वेरी टफ एनवायरनमेंट. आपका एनवायरनमेंट बहुत टफ है भाई साहब, आपको रत्ती भर भी अभी अंदाजा नहीं है कितना टफ है. रत्ती भर भी आपके लिए अभी सिर्फ 10th का बोर्ड दिख रहा होगा, लेकिन वो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है. आगे का जीवन जो आपको पड़ा हुआ है बहुत बड़ा स्ट्रगल है. और न्यूज़ थोड़ा सा देखो, करंट अफेयर से अपने आप को अपडेट करो भाई साहब, क्या चल रहा है पूरे दुनिया में, नहीं सिर्फ इंडिया में. इट्स अ ह्यूज स्ट्रगल दैट इज़ गोइंग ऑन. हर लेवल पे झोल है, हर लेवल पे इंसान यही कोशिश कर रहा है कि आप पीछे रह जाओ. हर दूसरा इंसान आपको टपका के आगे जाएगा, और उस टपका के आगे जाने में कहीं पे वो अपनी काबिलियत से आगे जाएगा या तो पैसों से आगे जाएगा, दोनों में से कोई एक चीज़ का सहारा लेकर वो आपको टपकाएगा. ऐसा ही है. आपको मालूम है यूके में अगर आप सिंपल 12th कर लेते हैं तो आप मेडिकल के लिए क्वालिफाई हो जाते हैं, बेस्ट मेडिकल कॉलेज में आपको एडमिशन मिल सकता है. और यहाँ पे देखो तांडव क्या चल रहा है. आज 2 महीनों से भाई साहब मेडिकल के एडमिशन्स के लिए एक के बाद एक झोल झपाटे सामने आ रहे हैं. ये इतने लाख से पैसा खरीद, इतने लाखों से यू नो ये खरीदा गया, वो हुआ, ये हुआ. सो तमाम चीज़ें चल रही हैं भाई साहब. आप समझिए इतने बड़े पैमाने पे झोल क्यों हो रहा है, क्योंकि लोग कुछ भी देने को राजी हैं. पीपल आर रेडी टू पे एनी प्राइस टू गेट देयर. ओके, तो ये होता है भाई साहब आपका रिफ्रैक्शन. सो आपका क्या क्या रूल्स हो गया भाई साहब, अब क्योंकि आपका सारा डायग्राम अभी इसी पे बनने वाला है. पहला रूल क्या है? हाई नया पहला रूल, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस. ओके, द रे ऑफ लाइट, फोकस शब्द से सबको चिढ़ है क्या भाई साहब? है ही नहीं, इससे चिड़ है शायद. Passes to focus, है ना? When a ray of light is parallel to principal axis, after refraction, it will pass through focus. सक्षम. दूसरा क्या है? है नहीं, देखे नहीं. हाँ. कौन कौन parallel to principal axis? Refracted ray is parallel to principal axis. Third क्या है? हाँ, optical center से. When the incident ray, अरे तीजों को जोड़ना है यार फटाफट. Optical center मालूम है, ऑप्टिकल सेंटर से कोई रे ऑफ लाइट जाएगा तो क्या जाए, क्या होगा? एक मिनट, हाँ बोलो क्या. अरे क्या होगा पहले ये बताओ, अगर वो ऑप्टिकल सेंटर से जा रहा है तो चेंज होगा उसका डायरेक्शन? आई देखो, वो स्ट्रेट जाएगा, अनडेविएटेड. ठीक है, इंसिडेंट रे पासिंग थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर, whether it is a concave lens or whether it is a convex lens, it will go as undeviated, ठीक है, without any deviation. Clear है भाई साहब? Are we clear on these things? क्योंकि इस पर आपके सारे अभी जो भी आप case studies करोगे अभी कहाँ कहाँ पे object को रख कर किस तरीके के images बन रहे हैं वो सारे इन तीन rules पे based है. So have your fundas very clear on these three rules, people. Okay. अरे भाई साहब, क्या हो गया तुमको?
ओके, अभी हम पहला केस ले रहे हैं ऑब्जेक्ट बियॉन्ड 2F1। 2F1 मतलब क्या होता है, दूसरा नाम क्या होगा 2F1 का? हाँ, R1 उसका रेडियस है, C1 बोल सकते हैं, ठीक है। 2F1 मतलब C1 है, मतलब C1 का ऑप्टिकल सेंटर से जो डिस्टेंस होता है उसको अपन R1 बोलते हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है। ओके, चलिए भाई साहब, ऑब्जेक्ट को अपन ने कहां पे रखा, क्या हो रहा है, ऑब्जेक्ट को अपन ने कहां पे रखा है, 2F1 के बियॉन्ड, प्रिंसिपल एक्सिस पे 2F1 के बियॉन्ड अगर हमने ऑब्जेक्ट को रखा है, ठीक है। ओके, सो दिस इज लेट्स से द लेंस, ठीक है। तो 2F1 मतलब आपका इसके बियॉन्ड आपने ऑब्जेक्ट को रखा हुआ है, ठीक है, यू हैव केप्ट द ऑब्जेक्ट बियॉन्ड 2F1। तो पहला रूल क्या हो जाएगा, ओए पहला रूल पास, क्या पहला रूल, पिंकी जोर से, हाँ, इंसिडेंट रे पैरेलल, पैरेलल पैरेलल, एन इंसिडेंट रे पैरेलल टू किसके पैरेलल, प्रिंसिपल एक्सिस, ओके, पासेस थ्रू आफ्टर रिफ्रैक्शन पासेस थ्रू फोकस। अगर इंसिडेंट रे भाई साहब क्या होगा, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस होगा, रिफ्रैक्टेड रे कहां से पास करेगा, फोकस से, ठीक है, ये पहला रूल है। ओके, तो अपन एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे, कहां पे बनाया, देखो 2F1 के बियॉन्ड, ये हो गया भाई साहब आपका ऑब्जेक्ट। अभी इसकी मुंडी से एक रे निकालेंगे अपन, ठीक है, ये रे जो जाएगा वो प्रिंसिपल एक्सिस के क्या होगा, पैरेलल, ठीक है, और प्रिंसिपल एक्सिस के अगर पैरेलल होगा तो रिफ्रैक्टेड रे कहां से निकलेगा, इधर से, और वो क्या होगा भाई साहब, कहां से पास होगा, F2 से पास होगा, ठीक है। तो अ रे ऑफ लाइट विच इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन विल पास थ्रू F2, क्या ये समझ में आ रहा है भाई साहब, ठीक है, क्लियर है। ओके, तो पहला रूल को इस्तेमाल करते हुए अपन क्या करेंगे, इसकी मुंडी से एक रे निकालेंगे, ठीक है। तो ये हो गया भाई साहब आपका रे ऑफ लाइट, ठीक है। इफ द इंसिडेंट रे इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन इट द रिफ्रैक्टेड रे पासिस थ्रू F2, क्या ये समझ में आ रहा है भाई साहब, ओके। दूसरा क्या होगा बोलो, भाई साहब इंटरनेट के लिए मैं फोन कर रहा हूं, क्या है, आई आई मिस्टर मात्रे, दूसरा रूल क्या है, दो ही चीज में तो रिलेशन है, इंसिडेंट रे और, अरे नहीं नहीं प्रिंसिपल, अरे रिलेशनशिप कौन से दो रेज में है, ये इंसिडेंट रे, ये रिफ्रैक्टेड रे, तो इंसिडेंट रे पासिंग थ्रू फोकस आफ्टर रिफ्रैक्शन, द रिफ्रैक्टेड रे पासिस थ्रू और पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। तो दो चीजों के बारे में आपको लिखना है, इंसिडेंट रे और रिफ्रैक्टेड रे, इंसिडेंट रे इज पासिंग थ्रू द प्रिंसिपल फोकस, द रिफ्रैक्टेड रे विल बी पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, समझ में आ रहा है भाई साहब, ओके। तो इंसिडेंट रे पासिस थ्रू, अगर ऑप्टिकल सेंटर भी ले सकते हैं भाई साहब, तीसरा रूल उठा लिया आपने, ऑप्टिकल सेंटर से अगर आप जा रहे हैं तो ये क्या होगा, ऑप्टिकल सेंटर से क्या होगा, सेम मतलब अनडेविएटेड जाएगा, अनडेविएटेड, कोई डेविएशन नहीं होगा, ऑप्टिकल सेंटर से अगर जा रहा है तो भाई साहब ये क्या हो जाएगा, अनडेविएटेड, ठीक है, क्लियर है। तो देखो मुंडी से दो रेज निकली हैं और यहां पे कन्वर्ज हो रही हैं, तो इसका मतलब क्या करोगे आप, ये ऐसा उल्टा बना दोगे इमेज, कैसे ये उल्टा होगा, क्यों उल्टा, क्यों होगा उल्टा, क्यों होगा बताइए, अरे बताओ ना भाई साहब उल्टा क्यों होगा ये, हाँ नहीं नहीं वो समझा, ये आपका उल्टा क्यों हो रहा है, आप ऐसे क्यों नहीं बोल रहे, ऐसा भी तो हो सकता है, हाँ नहीं, मेरा सवाल का शायद मतलब आप नहीं निकाल पा रहे, ये एक ऑब्जेक्ट है, इसका इमेज तुमको ऐसे मिल रहा है, तो मैं बोल रहा हूँ ऐसा भी तो हो सकता है ऑब्जेक्ट ऐसा हो, रे डायग्राम से ऐसा हो, मतलब उसकी मुंडी ऐसी हो, मुंडी से निकले हुए रेज मिलाकर मुंडी बनाएंगे, है ना, दोनों भी रेज मुंडी से निकले हैं तो मुंडी तो इधर बनेगी, लेकिन टेल आपका इधर क्यों बन रहा है, इधर क्यों नहीं, सोचिए थोड़ा सा दिमाग लगाइए, टेल आपका उधर क्यों बन रहा है, हाँ नहीं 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 लेंस का छोड़ दो, मैं तुमसे एकदम सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि मेरा टेल यहां पे क्यों नहीं, यहां पे क्यों बनेगा, देखो मुंडी तो यहां पे ही बनेगी, दोनों रेज यहां पे कन्वर्ज हो रहे हैं, तो इसमें दो राय नहीं है कि मुंडी यहां पे बने, ठीक है, लेकिन आपका टेल इधर ना बन के इधर क्यों बन रहा है, ये मेरा सवाल है आपसे, आप बोलो लेंस इन्वर्टेड इमेज बनाएगा, ठीक है समझा, लेकिन अभी फिलहाल उसमें ना जाकर एक स्ट्रेट तरीके से इसी रे डायग्राम से आप जवाब दीजिए, बोलिए, अरे नहीं नहीं किसका,
कौन से इंसिडेंट रहेगा? हाँ बोलो, शायद सही बोल रहे हो। कौन सा इंसिडेंट रहे? यहां पे तुमको एक इंसिडेंट रहे ये दिखा, एक इंसिडेंट रहे ये दिखा, तुम कौन से इंसिडेंट रहे की बात कर रहे हो? नहीं, ये वाला इंसिडेंट रहे देखो, ये वाला भाई, इसके टेल से जो इंसिडेंट रहे है वो कहां से जा रहा है? इसके तुमने यहां पे दोनों पे फोकस किया ना, क्यों भाई साहब? इसके टेल से भी तो इंसिडेंट रे निकल रहा है। ये वाला इंसिडेंट रे कहां से जा रहा है? देखो, ऑप्टिकल सेंटर से। ऑप्टिकल सेंटर से अगर जाता रहेगा तो इसका पाथ बदली, ये दल बदली नहीं करेगा भाई साहब, इट विल गो अनडेविएटेड। तो ये भाई साहब सीधा निकल रहा है, तो इसका मतलब टेल का इमेज यहां बन गया। समझ में आ रहा है ये? इसका मतलब ये नहीं होगा कि टेल यहां पे हो, तो आपको हमेशा ऐसा उल्टा इमेज ही मिल रहा है। क्लियर है? समझ में आ रहा भाई साहब? आर वी क्लियर ऑन दिस वन? ठीक है, तो ये दोनों तो मुंडी को लोकेट कर रहे हैं। आप किस भरोसे के साथ बोल रहे हैं कि भाई साहब इसका टेल इधर नहीं है, इधर है? क्योंकि ये वाला जो रे है ये अंडरस्टूड है कि भाई साहब ये ऑप्टिकल सेंटर से जा रहा है, तो ऑब्वियसली यहां से पास करेगा। ठीक है, तो इसका इमेज यहां नहीं बन सकता, इसका इमेज यहां पे होगा। आर वी क्लियर टू दिस वन पीपल? हम ठीक है, क्लियर है? सो पासेस विदाउट चेंजिंग डायरेक्शन। तो हमने यहां पर दो रूल्स को अप्लाई किया है। क्या? रे ऑफ लाइट पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन पासेस थ्रू द प्रिंसिपल फोकस। A ray of light passing through the optical center goes undeviated. So what are you getting? अभी आपको image का position बताना है भाई साहब। ठीक है, तो मुझे बताइए image का। तो object तो आपने ये लिख दिया, अभी image का बताइए भाई साहब। Image का nature बताइए, पहले position बताइए image का कहाँ पे होगा? 2F2 पे, बराबर 2F2 पे है। तो क्या बोलेंगे? यहाँ बन रहा है ना, इधर बन रहा है, तो क्या बोलेंगे? बिटवीन F2 एंड 2F2। ठीक है, सो बिटवीन भाई साहब कहां पे बन रहा है? F2 एंड 2F2। समझ में आ रहा भाई साहब? ओके, और बोलो भाई साहब इमेज का नेचर। मात्र साहब जल्दी जल्दी, इन्वर्टेड। ठीक है भाई साहब, चलिए इमेज आपका क्या है? इन्वर्टेड है। और क्या है भाई साहब? इन्वर्टेड। और क्या है? और क्या है? और क्या है संजम? और क्या बोल सकते हैं इमेज के बारे में? इन्वर्टेड मतलब उल्टा। और हाँ, डिमिनिश का भी ठीक से नहीं बोल पाए। चलिए और क्या बोल सकते हैं? डिमिनिश ठीक है, चलिए। हाँ, क्या क्या? रियल। क्यों रियल? क्यों रियल? इंसिडेंट रे के भाई साहब ऑपोजिट है। लेंसेज में ये याद रखो, ठीक है, मिरर्स का जो रियल और वर्चुअल होता है वो लेंसेज में अप्लाई नहीं होता है। 10th में CBSE वालों को इसमें कंफ्यूजन हो सकता है, क्योंकि दोनों भी चीज आपने इसी साल पढ़ा है। इनका 9th में निपट गया है भाई साहब, कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर, तो इनके लिए कंफ्यूजन नहीं है। ये सिर्फ रिफ्रैक्शन पढ़ रहे हैं, लेंसेस पढ़ेंगे, दे आर नॉट गोइंग टू रीड, तो इनका कंफ्यूजन नहीं होगा। आपके लिए कंफ्यूजन की संभावना है, इसलिए हैव क्लैरिटी। CBSE वाले प्लीज क्लैरिटी रखिए कि अगर आपका मिरर है और मिरर के सामने इमेज बन रहा है तो रियल, मिरर के पीछे इमेज बन रहा है तो वर्चुअल, अगर आपका लेंस है तो उसका भाई साहब क्या कैटेगराइजेशन करेंगे? अगर इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में जिस तरफ से इंसिडेंट रे आ रहा है, अगर उसी तरफ भाई साहब आपका इमेज बन रहा है तो वो क्या हो जाएगा? वर्चुअल। जिस तरफ से इंसिडेंट रे आ रहा है अगर उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में भाई साहब बन रहा है तो वो क्या हो जाएगा? रियल। इस चीज को एब्सोल्युटली क्लियर रखिए, क्योंकि इसके बाद आपके सवाल बनेंगे और सवाल में वही सारी चीजें तमाम एप्लीकेबल होंगी जो आपने मिरर्स में अप्लाई की थी। फोकल लेंथ पॉजिटिव होगा या नेगेटिव आपका भाई साहब, इमेज हाइट पॉजिटिव होगा या नेगेटिव आपका, रेडियस ऑफ कर्वेचर पॉजिटिव होगा या नेगेटिव, ये सारी चीजें आएंगी। ठीक है, यहाँ पे जैसे आपका लेंस फॉर्मूला, सॉरी अपने मिरर फॉर्मूला पढ़ा था, वैसे ही आपका लेंस फॉर्मूला भी है। ठीक है, लेकिन लेंस फॉर्मूले में भी वही कार्टेशियन सिस्टम या कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री लगता है। ठीक है, तो इसके लिए भाई साहब ये सारी चीजें क्लियर होनी चाहिए। ओके, पासेस विदाउट चेंजिंग डायरेक्शन। तो हमने इमेज को भाई साहब लोकेट कर लिया, तो अभी हम इमेज के बारे में क्या क्या बोल सकते हैं? पोजिशन ऑफ द इमेज इज बिटवीन F2 एंड 2F2। ठीक है, ओके, और भाई साहब नेचर ऑफ द इमेज क्या हो जाएगा? देखो, पहली बात तो ये होगा रियल। क्यों? क्योंकि भाई साहब इंसिडेंट रे के ऑपोजिट डायरेक्शन में है, सो इट इज रियल। और क्या हो जाएगा? इन्वर्टेड एंड डिमिनिश। ठीक है, इन्वर्टेड हो जाएगा भाई साहब ये, और क्या हो जाएगा? स्मॉलर बोल सकते हैं। ठीक है, स्मॉलर इन साइज। ओके, ऑब्जेक्ट एट 2F1। अभी हम कहां पे देखो, यहां से ऑब्जेक्ट को भाई साहब लेते जा रहे हैं। यहां पे तो आपका हो गया भाई साहब 2F1 के बियॉन्ड, फिर 2F1 में रखेंगे, फिर आपको भाई साहब 2F1 और F1 के बीच में रखना है, फिर F1 और फिर F1 और O के बीच में। ठीक है, क्लियर है? सो ऑब्जेक्ट एट 2F1। आपने देखो मिरर में पढ़ा था कि अगर आप ऑब्जेक्ट को रेडियस ऑफ कर्वेचर पे रखते हो
तो आपका इमेज कहाँ पे बनता है? रेडियस ऑफ कर्वेचर पे। अगर आप ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखते हो तो आपका इमेज कहाँ पे बनता है? सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बनेगा। ठीक है, समझ में आ रहा है? हमने कॉनकेव मिरर की स्टडी की थी, कॉन्वेक्स मिरर की नहीं। कॉनकेव मिरर में अगर आप सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ऑब्जेक्ट को रखते हो तो बराबर सेंटर यहाँ पे भी वही होगा। अगर आपने 2f1 पे रखा तो बराबर 2f2 पे ही आपका रियल इमेज बनेगा। इस साइड नहीं बनेगा लेकिन उस साइड पे 2f2 पे ही बनेगा। ठीक है, क्या रूल पहला अप्लाई करेंगे बताइए ज्योति, पहला रूल क्या अप्लाई करेंगे रे डायग्राम का? संजम, वेरी गुड। फिर इंसिडेंट रे से क्या निकलता है? रिफ्रैक्टेड रे। रिफ्रैक्टेड रे इज नहीं नहीं इंसिडेंट रे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, रिफ्रैक्टेड रे इज पासिंग थ्रू फोकस, सेंट्रल फोकस। ठीक है, सो इफ एन इंसिडेंट रे, तो आपका भाई साहब यहाँ पे अपने ऑब्जेक्ट ले लिया ए बी, ठीक है, तो ये हो गया आपका इंसिडेंट रे विच इज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, आफ्टर रिफ्रैक्शन इट विल पास थ्रू फोकस। ठीक है, दूसरा रूल क्या अप्लाई कर सकते हैं? दोनों भी आपके पास ऑप्शन है। क्या क्या ऑप्शन है भाई साहब, क्या क्या ऑप्शन है शुभम? दोनों ऑप्शन क्या क्या है, क्या ऑप्शन है दूसरा रूल का? ओके, टू प्रिंसिपल एक्सिस, तीसरा ऑप्टिकल सेंटर से, वो क्या क्या होगा उसका रिफ्रैक्टेड है, क्या होगा? नॉट चेंजिंग, अनडेविएटेड जाएगा, अनडेविएटेड मतलब कोई डेविएशन नहीं होगा। ठीक है, दोनों भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो आप यहां से किसी रे को अगर पास कराएंगे तो ये कैसे जाएगा? ऐसे जाएगा, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। और अगर आप भाई साहब यहां से किसी रे को पास करा रहे हैं तो ये कैसे जाएगा? अनडेविएटेड जाएगा। ठीक है, क्लियर है, समझ में आ रहा है भाई साहब ये? ओके ओके ओके, सो आपने यहां पे लेंस रखा, ये भाई साहब अनडेविएटेड जा रहा है, देखो बराबर कहां पे बनेगा? 2f2 में। जब आप रे डायग्राम ड्रॉ कर रहे होंगे और वहां 2f2 में नहीं बनाएंगे, मतलब नहीं बन रहा है, तो क्या करोगे? 2f2 को शिफ्ट कर दोगे। समझ में आ रहा है ये भाई? रे डायग्राम जब आप बना रहे हो तो अक्सर ऐसा होगा कि यहाँ पे नहीं मीट कर रहा है, तो कभी भी ना रे डायग्राम बनाया करो। प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन में अगर पूछ लिया, इसको बना डालो, इसको बना डालो, फिर इसको अगर मीट कराना हो, यहाँ पे मीट कर रहा है ना, तुम इसको पॉइंट को बना ही मत, जहाँ पे ये मीट करा उल्टा एक इमेज बनाया और 2f2 मिल गया भाई साहब। ठीक है, यही करना है, क्योंकि फिर आप बोलोगे अरे यार ये तो नहीं मिल रहा है, अभी क्या करेंगे? अच्छा इसको मिटाएंगे, फिर ये करेंगे, दुनिया भर का तबाही नहीं मचाना है भाई साहब। यहाँ पे एक लेंस बनाइए, F1 2F1 लिखिए, 2F1 में ऑब्जेक्ट को रखा, आपको मालूम है 2F2 में इमेज बनेगा, रे डायग्राम बनाइए प्रिंसिपल को अप्लाई करते हुए, इसके बाद कॉन्फ़िगरेशन कीजिए 2F2 और F2 का। एक 2F2 बना लीजिए, F2 यहाँ पे उल्टा इमेज दिखा दीजिए, अरे वाह वाह 2F2 में इमेज बन गया। ठीक है, एक्चुअली में हकीकत में 2F2 में ही बनेगा, लेकिन आपके जब आप किसी भी रे डायग्राम को रिप्रेजेंट करते हैं तो सारी चीज़ें एकदम बराबर लाइन से नहीं होती हैं। ठीक है, तो इसलिए थोड़ा बहुत आपको मिल सकता है डिफरेंस, तो कंफ्यूजन ना हो, इसलिए 2F2 और F2 जब आप बनाएंगे प्रैक्टिकल पर्पसेस के लिए बाद में बनाइए, जहां पे बन रहा है उसके बाद नेमिंग कीजिए। ठीक है, ओके, तो ये हो गया भाई साहब ए डैश बी डैश, क्लियर है भाई साहब? आर वी क्लियर ऑन दिस वन? ओके ओके ओके, सो बताइए भाई साहब पोजीशन ऑफ इमेज, आरुष किधर है? 2F2, चलिए भाई साहब आरुष बोल दें भाई साहब 2F2, आप बताइए इमेज का नेचर रियल, क्यों रियल, रियल है क्यों रियल? हाँ यक्षिता रियल क्यों है? बाप रे बाप, कभी जागेंगे ये? यस रियल क्यों है? हाँ इंसिडेंट रे के क्या ऑपोजिट डायरेक्शन में है भाई? आप अंग्रेजी में अनुवाद कर पाए या ना कर पाए, मेंटल अनुवाद आपका सही होना चाहिए। ठीक है, इंसिडेंट रे के ऑपोजिट में बन रहा है इमेज, तो ये क्या हो जाएगा? रियल इमेज। ठीक है, तो रियल हो गया, और क्या बोल सकते हैं संजम, और क्या बोल सकते हैं इमेज के बारे में फटाफट? है वरद इन्वर्टेड, चलिए भाई साहब रियल हो गया, इन्वर्टेड हो गया, हमेशा मात्रे हाँ। आप जब क्या कहते हैं कॉनकेव मिरर पढ़ रहे थे, तो जब आपने ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर पर रखा था, उसका इमेज बराबर सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बना था, और उस टाइम पे आपने ये भी लिखा था कि जो आपका ऑब्जेक्ट का हाइट है वो आपके इमेज की हाइट के बराबर है, तो यहाँ पे आप अभी लिखते आ रहे हैं कि या तो एनलार्ज्ड इमेज है, तो या तो डिमिनिश्ड इमेज है, यहाँ पे आप क्या लिखेंगे? द हाइट ऑफ द इमेज इज सेम एज दैट ऑफ ऑब्जेक्ट, सो इमेज इज ऑफ सेम हाइट एज द ऑब्जेक्ट। ठीक है, सेम साइज,
ठीक है ओके। सो भाई साहब नेचर ऑफ इमेज क्या हो गया, रियल, क्योंकि इंसिडेंट रे के ऑपोजिट बना है, कहां पे बना है, एट 2F2, और क्या बोल सकते हैं, इन्वर्टेड है भाई साहब, एंड द हाइट इज द सेम एज दैट ऑफ द ऑब्जेक्ट, द हाइट ऑफ द इमेज इज सेम एज दैट ऑफ द ऑब्जेक्ट, तो हाइट ऑफ द इमेज आपका क्या हो जाएगा, सेम साइज, क्लियर है, आर वी क्लियर ऑन दिस वन पीपल हम, ओके। तो अभी हम ऑब्जेक्ट को कहां पे रखेंगे, सो हम बिटवीन 2F1 एंड F1, तो धीरे धीरे आगे बढ़ते जा रहे हैं भाई साहब, बिटवीन F1 एंड 2F1, ठीक है, क्लियर है, ओके ओके ओके। सो नाउ द ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड बिटवीन 2F1 एंड F1, ठीक है, अगेन क्या हो जाएगा भाई साहब, रे ऑफ लाइट पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन पासेस थ्रू फोकस, ठीक है ओके। तो आपका भाई साहब रे ऑफ लाइट पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन पासेस थ्रू फोकस, दूसरा कहां से लेंगे, ऑप्टिकल सेंटर से अगर ले लिया आपने तो अनडेविएटेड जाएगा भाई साहब, और अगर आपने भाई साहब इस फोकस से लिया तो ये पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस हो जाएगा, यू हैव बोथ दी ऑप्शंस, ठीक है, ऑप्टिकल सेंटर से अगर आपने लिया तो ये जा रहा है भाई साहब, ठीक है। तो इमेज का पोजीशन बताइए, ए काव्या क्या होगा इमेज का पोजीशन, चाची तुम ऑब्जेक्ट के बारे में बोल रही हो, मैं इमेज के बारे में पूछा, वो तो लिखा ही हुआ है F1 और 2F1 के बीच में, हाँ 2F2 पे कि 2F2 के बियॉन्ड, अरे भाई साहब इसको बनाएंगे, देखो ना आके ये आलू दिख नहीं रहा ये, ठीक है 2F2 पे कहाँ है, 2F2 के बियॉन्ड है ना, तो क्या बोलेंगे इसको, बियॉन्ड 2F2, ठीक है ओके। और बताइए भाई साहब क्या होगा इमेज का कैरेक्टरिस्टिक, क्या क्या होगा, और शुभम और क्या होगा, रियल, चलिए भाई साहब रियल, क्यों, क्योंकि इंसिडेंट रे के ऑपोजिट है, और सूरज अरे महाबूद क्या होगा, इन्वर्टेड, उल्टा, उल्टा है भाई साहब तो इन्वर्टेड, रियल हो गया, इन्वर्टेड हो गया, और क्या बोल सकते हैं, हाँ इनलार्ज्ड, मैग्नीफाइड, ये सारी चीजें बोल सकते हैं आप, इनलार्ज्ड और मैग्नीफाइड, मतलब इसका जो इमेज का साइज है इट इज लार्जर देन द ऑब्जेक्ट का साइज, ठीक है ओके। सो दिस विल बी इन्वर्टेड, सो आप भाई साहब पोजिशन ऑफ इमेज बियॉन्ड है, बियॉन्ड 2F2 कहाँ है भाई साहब, हाँ बियॉन्ड 2F2, ठीक है भाई साहब, और क्या है, नेचर ऑफ इमेज इज रियल इन्वर्टेड एंड ए लार्जर, ठीक है इनलार्ज, ठीक है ओके। अब ये हम कहाँ पे रखेंगे भाई साहब ऑब्जेक्ट को, वी विल कीप इट एट F1, ठीक है, तो F1 पे रखेंगे, वही सेम रूल्स अप्लाई करेंगे, अरे ऑफ लाइट विच इज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन पासिस थ्रू द फोकस, ठीक है, अरे ऑफ लाइट विच पासिस थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर विल गो अनडेविएटेड, तो ये भाई साहब अनडेविएटेड जाएगा, ठीक है। अभी इनका मिलन थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि ऑलमोस्ट पैरेलल हो जाएंगे ये, दे विल ऑलमोस्ट बी पैरेलल, तो आपका भाई साहब इमेज कहाँ पे बनेगा, इमेज आप लोकेट ही नहीं कर पाएंगे, इसलिए जहाँ पे भी आप इमेज को लोकेट नहीं, क्यों लोकेट नहीं कर पा रहे भाई साहब, ये दोनों भी रेज जो है वो ऑलमोस्ट पैरेलल हो गए, ये मिलेंगे ही नहीं कहीं पे, ना ही पीछे और ना ही आगे मिल रहे हैं, तो यहाँ पे इमेज बनने की संभावना बहुत कम है, इसलिए हम क्या बोल रहे हैं, इमेज इज फॉर्म्ड एट इन्फिनिटी, इमेज आपका इन्फिनिटी में फॉर्म हो रहा है, और नेचर ऑफ द इमेज क्या है भाई साहब आपका, रियल, ठीक है, नेचर ऑफ द इमेज इज रियल इन्वर्टेड एंड वेरी लार्ज, ठीक है, ऑल्दो हम एग्जैक्ट पोजिशन इसका नहीं बता सकते, वी विल नॉट बी एबल टू टेल द एग्जैक्ट पोजिशन, ठीक है। रियल और वर्चुअल इमेज का एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या होता है, हम तो यहाँ पे अपने कन्वीनियंस के लिए तोड़ मरोड़ के भाई साहब बोल रहे हैं, अच्छा ये आगे बना अगर मिरर में तो ये भाई साहब रियल हो गया, मिरर के पीछे बना तो वर्चुअल हो गया, इंसिडेंट रे के ऑपोजिट में बना लेंस में तो भाई साहब क्या हो जाएगा, रियल, अगर इंसिडेंट रे के सेम साइड में बन गया तो वर्चुअल, ये तो हमारे डेफिनेशन से, लेकिन एक्चुअली में रियल और वर्चुअल का डेफिनेशन क्या है, ऐसा इमेज जिसको द इमेज विच कैन बी कैप्चर्ड ऑन अ स्क्रीन इज नोन एज अ रियल इमेज, एंड द इमेज दैट कैन नॉट बी कैप्चर्ड ऑन अ स्क्रीन इज नोन एज अ वर्चुअल इमेज, ये है आपका एक्चुअल डेफिनेशन, ठीक है। एनी इमेज वेदर इज फॉर्म बाय अ मिरर और बाय अ लेंस इफ इट कैन बी कैप्चर्ड ऑन अ स्क्रीन इट इज नोन एज अ रियल इमेज, इफ इट कैन नॉट बी कैप्चर्ड ऑन अ स्क्रीन इट इज नोन एज अ वर्चुअल इमेज। आर वी क्लियर टू दिस वन पीपल, हम समझ में आता हूं, बहुत बहुत बढ़िया हम भाई साहब, ठीक है। ऑब्जेक्ट बिटवीन F1 एंड O, तो आप भाई साहब ऑब्जेक्ट को रख दो किसमें, F1 और O के बीच में, F1 में तो रख चुके हो भाई साहब, F1 और O के बीच में रख रहे हो, ठीक है। अगेन अ रे ऑफ लाइट पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्रैक्शन पासेस थ्रू द फोकस, अ रे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू द ऑप्टिकल सेंटर गोज अनडेविएटेड, ये अब मिलेंगे भाई साहब, लेकिन सामने की तरफ इनका डिफरेंस देखो बढ़ता जाएगा, ऐसा बढ़ता जाएगा, तो अपन इसको लेकर जाएंगे पीछे की तरफ, यहां पे कहीं पे मीट होंगे ये, और जहां पे ये मीट हो जाएंगे वहां पे आपका मिल जाएगा वर्चुअल इमेज। वर्चुअल क्यों, क्योंकि आपका इमेज
सेम साइड एज इंसिडेंट रे बन रहा है। इमेज कहां पे बन रहा है? सेम साइड एज इंसिडेंट रे। ठीक है, चलिए भाई साहब यहां पे हमने इसको बैक लिया तो ये हो गया। अभी इसका मुंडी ऊपर की तरफ रहेगा, तो इमेज के बारे में आप क्या क्या बोल सकते हैं भाई साहब? इमेज का पोजिशन क्या हो जाएगा? वट विल बी द पोजिशन ऑफ इमेज? पोजिशन ऑफ द इमेज विल बी वॉट? बिटवीन 2F1 एंड F1। और क्या बता सकते हैं इमेज के बारे में? हाँ बोल, क्यों वर्चुअल? नहीं, पीछे नहीं, इंसिडेंट रे के साथ में, जिस डायरेक्शन में इंसिडेंट रे है वहीं पे बन रहा है। ठीक है, सो ये हो जाएगा भाई साहब आपका वर्चुअल। और क्या बोल सकते हैं बोलो? व्हाट एल्स? इरेक्ट। इरेक्ट क्यों? क्योंकि भाई साहब दिस टाइम इट इज नॉट इन्वर्टेड, इट इज अपराइट और इरेक्ट। ठीक है, और क्या बोल सकते हैं? एनलार्ज्ड। ठीक है, ये एनलार्ज्ड इमेज है, दिस इज बेसिकली एन एनलार्ज्ड इमेज, मैग्निफाइड बोल सकते हैं। ठीक है, सो पोजिशन ऑफ द इमेज ऑन द सेम साइड, जिसके वजह से हम इसको वर्चुअल भी बोलेंगे, ऑन द सेम साइड एज इंसिडेंट रे, सो इट इज ऑल्सो नोन एज वर्चुअल। ठीक है, और क्या है भाई साहब आपका? नेचर ऑफ द इमेज वर्चुअल हो गया, इरेक्ट एंड लार्ज साइज। ठीक है, वर्चुअल, इरेक्ट एंड लार्ज साइज। क्लियर है भाई साहब? आर वी क्लियर ऑन दिस वन? पोजिशन हम यहाँ पे बिटवीन F1 एंड 2F1 ऐसा बोल सकते हैं। ठीक है, बिटवीन F1 एंड 2F1। ओके, सिंपल माइक्रोस्कोप जो होता है आपका, जिससे आप भाई साहब बैक्टीरिया या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को इफेक्टिवली देखते हो, वो आपका यही केस है। ठीक है, आप बेसिकली ये लेंस रहता है, यहाँ पे बैक्टीरिया है भाई साहब, ये समझ लीजिए बैक्टीरिया है या कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जिसको आप नेकेड आई से नहीं देख सकते हो, ये लेंस है। इसको आपने किस में रखा हुआ? आप इसको भाई साहब ऐसे टुएं टुएं करते रहते हैं, तो इसको आप किस में, आपका ये जो ऑब्जेक्ट है इसको आप किसके बीच में ला रहे हो? ये जो बैक्टीरिया या माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जिसको आप व्यू करने की कोशिश कर रहे हो, यू आर कीपिंग इट बिटवीन द फोकस एंड द ऑप्टिकल सेंटर, बिकॉज ऑफ विच यू विल गेट एन एनलार्ज वर्जन ऑफ द इमेज ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिज्म। एनलार्ज वर्जन आपको मिल जाएगा। ठीक है, यू विल बी एबल टू सी, बेसिकली दिस विल बी योर आई थ्रू विच यू विल बी एबल टू सी, ये आपको एक एनलार्ज वर्जन मिलेगा उसका। ठीक है, क्लियर है, समझ में आ रहा है ये? दैट इज, सो व्हेन एन ऑब्जेक्ट इज प्लेस विदिन द फोकल लेंथ ऑफ अ कॉन्वेक्स लेंस, विदिन द फोकल लेंथ मतलब ऑप्टिकल सेंटर ऑफ फोकस के बीच में, वी गेट अ वर्चुअल, इरेक्ट एंड अ लार्ज इमेज ऑफ द सेम साइड। ठीक है, यही प्रिंसिपल आपका सिंपल माइक्रोस्कोप में, वन कैन गेट अ 20 टाइम लार्जर इमेज ऑफ एन ऑब्जेक्ट यूजिंग सच माइक्रोस्कोप। ये एक सिंपल माइक्रोस्कोप है, ऑलमोस्ट 20 गुना आपको ज्यादा मिल जाएगा। ठीक है, घड़ियों में जो लोग घड़ी रिपेयर करते हैं वो भी देखो एक ऐसा लेंस डालते हैं। ठीक है, ये भी आपका एक ऐसा ही लेंस है जिसमें आपका एक एक्सपेंसिव मोड में दिखता है। ये आपने बराबर से ऑब्जेक्ट को कहां के बीच में रखा है? बिटवीन द फोकल लेंथ एंड द ऑप्टिकल सेंटर। ठीक है, तो उसमें भी आपको भाई साहब ऐसे ही मिलेगा। ठीक है, बट एन ऑब्जेक्ट इज प्लेस विद इन द फोकल लेंथ ऑफ अ कॉन्वेक्स लेंस। अगर ऑब्जेक्ट को भाई साहब आपने इन्फिनिटी में रखा, मतलब एकदम बाहर, ठीक है, ऑब्जेक्ट को अगर आप इन्फिनिटी में रखेंगे तो उसका इमेज जो है तो फोकल प्लेन पे बनेगा। फोकल प्लेन आपका क्या होता है? ये वाला प्लेन देखो, दिस इज बेसिकली द फोकल प्लेन। यहाँ पे कहीं पे भी इमेज बन सकता है लेकिन फोकल प्लेन पे ही रहेगा। ठीक है, ओके, सो ऑब्जेक्ट अगर इन्फिनिटी है भाई साहब, ये हमेशा फोकस पे या फोकल प्लेन पे, अभी हो सकता है भाई साहब ऑब्जेक्ट यहाँ पे हो इन्फिनिटी पे, तो ऑब्जेक्ट अगर इन्फिनिटी पे यहाँ से आ रहा हो ना तो भी ये भाई साहब फोकल प्लेन पे इसका इमेज बनेगा। तो ये फोकल प्लेन है बेसिकली आपका। ठीक है, फोकस या फोकल प्लेन पे आपका बनेगा। ठीक है, सो पोजिशन ऑफ इमेज भाई साहब एट फोकस, नेचर ऑफ इमेज रियल हो गया, इन्वर्टेड एंड पॉइंट इमेज। आप किसी मैग्नीफाइंग ग्लास को अगर ऐसे सन की तरफ ऐसे रखते हो, ठीक है, और यहाँ पे अगर आपने माचिस की तीली की मुंडी रख दी यहाँ पे, तो वो जल जाएगी, अपने आप जल उठेगी। ठीक है, इट विल बेसिकली विदाउट एक्चुअली लाइटिंग इट, क्योंकि सन का पूरा एनर्जी जो है तो एक पॉइंट पे फोकस हो गया है, और इतना ज़्यादा हीट मिलेगा तो वो बारूद अपने आप जल उठेगा। ठीक है, क्लियर है भाई साहब? आर वी क्लियर ऑन दिस वन? ओके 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 ओके, ये न्यूमेरिकल्स हम कल करेंगे, जरा प्रैक्टिस करके आइएगा।